हेलो एवरीवन, दिस इज सोल एंड वेलकम बैक टू। आज की वीडियो में हम अगेन करने वाले हैं स्पाइसी नूडल चैलेंज करने वाले हैं। आप सब लोग स्पाइसी नूडल्स यानी ज़्यादा शौक से देखते हैं, इसलिए हम बनाते भी ज़्यादा स्पाइसी नूडल्स चैलेंज की वीडियोस ही हैं। इससे पहले कि नूडल्स ठंडी हो जाए, जल्दी से स्टार्ट करते हैं। उम्मीद है आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और कमेंट सेक्शन में अपनी सजेशन भी दे सकते हैं। अगर आप कोई और फूड या फूड चैलेंज देखना चाहते हैं तो मिलते हैं किसी नई वीडियो में, किसी नए फूड या फूड चैलेंज के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।